प्यारे बच्चों, देखो एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। यह जमीन खोदने के काम आती है। प्यारे बच्चों, देखो बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में मिट्टी धकेलने वाली मशीन कहते हैं। यह भारी मिट्टी हटाता है। प्यारे बच्चों, देखो डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये रेत और पत्थर ढोता है। प्यारे बच्चों, देखो बैकहो लोडर। बैकहो लोडर को हिंदी में बैकहो लोडर कहते हैं। ये खुदाई और लोडिंग करता है। प्यारे बच्चों, देखो रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। यह सड़क समतल करता है। प्यारे बच्चों, देखो क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी सामान उठाती है। प्यारे बच्चों, देखो टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये ऊंची इमारतों में काम आती है। प्यारे बच्चों, देखो कंक्रीट मिक्सर। कंक्रीट मिक्सर को हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सीमेंट मिलाता है। प्यारे बच्चों, देखो मोटर ग्रेडर। मोटर ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर मशीन कहते हैं। ये सड़क को बराबर करती है। प्यारे बच्चों, देखो व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। यह रेत पत्थर भरता है। प्यारे बच्चों, देखो स्किड स्टीयर लोडर। स्किड स्टीयर लोडर को हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। ये छोटी जगह में काम करता है। प्यारे बच्चों, देखो एस्फॉल्ट पेवर। एस्फॉल्ट पेवर को हिंदी में डामर बिछाने की मशीन कहते हैं। यह सड़क पर डामर बिछाती है। प्यारे बच्चों, देखो पाइल ड्राइवर। पाइल ड्राइवर को हिंदी में पाइल ड्राइवर कहते हैं। यह जमीन में पिलर गाड़ता है। प्यारे बच्चों, देखो क्रॉलर क्रेन। क्रॉलर क्रेन को हिंदी में क्रॉलर क्रेन कहते हैं। ये ट्रैक पर चलती है। प्यारे बच्चों, देखो फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये सामान उठाती है। प्यारे बच्चों, देखो सीमेंट पंप ट्रक। सीमेंट पंप ट्रक को हिंदी में सीमेंट पंप ट्रक कहते हैं। ये ऊपर तक सीमेंट पहुंचाता है। प्यारे बच्चों, देखो ट्रेंचर। ट्रेंचर को हिंदी में खाई खोदने की मशीन कहते हैं। ये पाइपलाइन के लिए गड्ढा बनाती है। प्यारे बच्चों, देखो बूम लिफ्ट। बूम लिफ्ट को हिंदी में बूम लिफ्ट कहते हैं। ये ऊंचाई पर काम करने में मदद करती है। प्यारे बच्चों, देखो कंपैक्टर। कंपैक्टर को हिंदी में कंपैक्टर मशीन कहते हैं। ये मिट्टी दबाती है। प्यारे बच्चों, देखो ड्रिलिंग मशीन। ड्रिलिंग मशीन को हिंदी में ड्रिलिंग मशीन कहते हैं। यह जमीन में छेद करती है। आज हमने 20 कंस्ट्रक्शन वाहनों के नाम सीखे। आपको कौन सा वाहन सबसे ज्यादा पसंद आया, बताइए।